महीने में अंडा देती हैं उसका साइज़ छोटा होता है। जब 5वां महीना शुरू हो जाता है मुर्गी को, उसका अंडे का लेवल पूरा हो जाता है, बड़ा हो जाता है जितना होना चाहिए। ठीक हो गया। और वो मुर्गी जिसको हम 4 महीने तक पालते हैं, वही मुर्गी हमें 6 से 7 महीने तक अंडा दे सकती है। ठीक हो गया। अगर हम 100 मुर्गी ले रहे हैं तो उसमें से 70% हमें मुर्गी अंडा दे रही है और 30% नहीं दे रही। ठीक हो गया कि वो अपना ख़र्चा भी निकाल रही है और हमें भी बेनिफिट मिल रहा है। अगर मज़ीद 7 महीने के बाद भी हम इसको रखेंगे तो फिर हमें वो लॉस होगा, क्योंकि 100 में से अगर 40% हमें 40% हमें मुर्गियाँ अंडे देंगी और 60% अंडे नहीं देंगी, तो वो हमें लॉस होगा। तो इसी हिसाब से कि फिर